हूँ चित्रांशी। और दोस्तों आज हम लोग दादरा विलंबित गिटार पर सीखने की कोशिश करेंगे और उसमें फिलर्स कैसे यूज होते हैं, क्योंकि कोई भी सॉन्ग जब हम विदाउट फिलर बजाते हैं तो कम अच्छा लगता है और फिलर लगाना बड़ा आसान होता है। उसकी टाइमिंग आपको समझनी रहती है कि कैसे इसको हम बीच में लगाएं। तो आइए हम कोशिश करते हैं कि आज आपको बता सके इसको। जो हमारा ठेका होता है वो धा दीना तगे दीना, धा दीना तगे दीना, डाउन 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 अप डाउन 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 डाउन। अब इसमें थोड़ा सा वेरिएशन कर दीजिएगा, धा दीना तगे दीना दीना, धा दीना तगे दीना दीना, धा दीना, डाउन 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 अप डाउन अप डाउन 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 अप डाउन अप। ये 6 बीट में चल रहा है, तो जो पहला और चौथा है ये आपको हाईलाइट करना है। कैसे? 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 1 2 3 4 5 6, धा दीना धा दीना धा दीना धा दीना दीना धा दीना धा दीना दीना। अब इसमें थोड़ा सा वेरिएशन करिए। कैसे? धाता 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 धा तेरे किट्टे धाता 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 धा तेरे किट्टे धाता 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 धा, डाउन अप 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 फिलर कैसे यूज करेंगे उसको हम लोग देखते हैं। ठेका हमारा वही है, धा दीना तगे दीना दीना, धा दीना तगे धा तिरके टक तिरके धा तिरके टक तिरके धा तिरके टक तिरके धा तिरके टक तिरके धा दीना तगे दीना दीना, धा दीना तगे धा तिरके टक तिरके धा तिरके टक तिरके धा तिरके टक तिरके धा तिरके टक तिरके धा दीना तगे दीना दीना, धा दीना। ये हाई कैसे लगाएंगे?
फिलर गाने को एकदम ब्यूटीफाई कर देते हैं। तो आप इनकी प्रैक्टिस करिए। कोई भी दादरे का गाना हो, लाइक अखियों के झरोखे कुछ भी गाना होगा, जो भी दादरा विलंबित में होगा, उसमें ये फिलर्स आपको जरूर यूज करने हैं। उससे गाना कई गुना अच्छा हो जाता है। उम्मीद करते हैं ये आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो मेरे चैनल का नाम है साउंड ऑफ प्लेक्ट्रम। आप इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। थैंक यू।